एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। सूचना अनुसार आसूची प्रबल वर्षा गरम मिल त्राही। तेबे आग को केउ अंचल को केते प्रतिशत वर्षा हेब केउ अंचल को यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखु थांती ताले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जेकोसी पाणीपागर लाटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथमे आम चैनल रे पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार राज्य सह राजधानी भुवनेश्वर में प्रबल ग्रीष्म प्रभाव अनुभूत होगा सह शुक्रवार 2:30 सुधा तापमात्रा 44 डिग्री छुईंथिबा रेकर्ड करा जायछि। आज मध्य ग्रीष्म प्रभाव जारी रहिबो। तेबे रविवार ठारू पागरे परिवर्तन होई पारे। तेबे प्रचंड ताती मध्य आगक वर्षा पई आश्वस्ति मिलिबो बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। पश्चिमाहड़ प्रभाव में वायुमंडल में एक निम्नचाप रेखा सृष्टि होबार संभावना थिबा सह एही समय रे गुरुचाप प्रभाव में पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार राज्य में 7 और 8 तारिख में विस्तृत वर्षा होबार संभावना रही। विशेषकर उत्तर ओडिशा रे 7 तारिख में अनेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होबार संभावना रही। बिजुली घड़घड़ी सह झड़ पवन 40 ରୁ 50 किमी बहिबो। तेबे बौद्ध, अनुगुल, नयागढ़, ढेंकानाल और जाजपुर जिलार गोटे ରୁ 2ଟି स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होबार संभावना रही। यह छड़ा बलांगीर, बरगढ़, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, देवगढ़, अनुगुल, बौद्ध, नयागढ़, कटक, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर, केन्दुझर, सोनपुर, संबलपुर, मयूरभंज और बालेश्वर जिले में वज्रपात सह घड़घड़ी मारिपारे। तेबे आपण माने वर्तमान वीडियोटी को केउ जिल्लारू देखुछन्ते एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे आमको जणांतु। जय जगन्नाथ।